केले खाने से शरीर को कई फायदे होते हैं। यह एक स्वादिष्ट और पौष्टिक फल है, जिसमें कई महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं। क्या केले खाने से सर्दी जुकाम की समस्या बढ़ सकती है? केला ऐसा फल है जो लगभग हर किसी को खाना पसंद होता है। यह फल टेस्ट के साथ साथ सेहत के लिए भी फायदेमंद है। केले में पोषक तत्व भर भर के मौजूद होते हैं। इनमें कैल्शियम, प्रोटीन, पोटेशियम और फास्फोरस जैसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं। हालांकि केले फायदों का भंडार होते हैं, लेकिन इस फल को लेकर एक धारणा है कि इसे खाने से सर्दी जुकाम हो सकता है। माना जाता है कि जिन्हें ज्यादा सर्दी, जुकाम या खांसी होती है, उन्हें केला खाने से बचना चाहिए। यही नहीं, अगर किसी को इनमें से कोई बीमारी है, तो उन्हें केला खाने से भी रोका जाता है। आइए जानते हैं केले से जुड़े कुछ ऐसे फैक्ट्स। एनडीटीवी फूड्स की एक रिपोर्ट के अनुसार डायटिशियन अमिता बताती हैं कि सर्दी जुकाम के वायरस हमेशा हमारे आसपास होते हैं। हालांकि वे बताती हैं कि अगर आप बीमार हैं तो केले खाने से परहेज कर सकते हैं, क्योंकि केले बलगम को बढ़ावा दे सकता है। लेकिन केले से कभी भी कोई सीधा बीमारी नहीं होती है। अमिता कहती हैं कि अस्थमा या एलर्जी वाले लोगों के लिए केले थोड़े हानिकारक हो सकते हैं, खास तौर पर अगर केले ज्यादा पके हुए हों तो। अंत में वह आपको सलाह देती है कि केले को दोष देना बंद करें। केले हमारी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत जरूरी फल माना जाता है। केले खाने के कुछ फायदे। केले खाने से शरीर को ऊर्जा मिलती है। केले के रोजाना सेवन से पोषक तत्वों की कमी पूरी होती है। केले हमारे दिल की सेहत के लिए लाभकारी हैं। केले खाने से वजन बढ़ाया जा सकता है। रोजाना बनाना खाने से इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है। सर्दी खांसी से बचाव के लिए क्या खाएं? कोल्ड कफ और कंजेशन से राहत पाने के लिए तुलसी, अदरक, लौंग, हल्दी जैसी जड़ी बूटियों को खा सकते हैं। इसके अलावा डाइटिशियन बताती हैं कि बदलते मौसम में खुद को स्वस्थ रखने के लिए साफ सफाई और नींद जरूर पूरी करें। ऊपर दी गई जानकारी पर अमल करने से पहले विशेषज्ञों से राय अवश्य लें।